जंगल का मजाकी दिन। एक बार का जिक्र है, एक घना सा जंगल था जहां सब जानवर आपस में बड़े अच्छे दोस्त थे। वहां बंदर, हाथी, शेर, जराफा, खरगोश, लोमड़ी और बहुत से परिंदे रहते थे। जंगल के बीचों बीच एक बड़ा सा तालाब था जिसके किनारे सब जानवर रोज इकट्ठे होकर बातें करते, खेलते और कभी कभार शरारतें भी करते थे। एक दिन बंदर मैको के दिमाग में एक अजीब सा ख्याल आया। इसने सोचा, रोज रोज कामकाज से दिल अलिफाख्ता गया है, क्यों ना आज सब के लिए एक मजाकी दिन रखा जाए, यानी ऐसा दिन जब हम सब सिर्फ हंसी खेलें और एक दूसरे को हंसाएं। हाथी गजुव ने अपनी लंबी सूंड हिलाई और बोला, बहुत खूब मैको, लेकिन मजाकी दिन में होगा क्या? मैको ने आंख मारी, बस सबको कोई ना कोई मजाक करना होगा। जो सबको सबसे ज्यादा हंसाएगा वो जंगल का मजाक बादशाह बनेगा। सब जानवर खुश हो गए, मगर शेर राजा भालू खान, जो कि जंगल का बादशाह था, थोड़ा सा संजीदा मिजाज था। इसने कहा, देखो भाई, मजाक करो लेकिन किसी का दिल ना दिखाओ, वरना मैं खुद शेर की तरह देउड़ कर सजा दूंगा। सब ने वादा किया कि हंसी मजाक बस मजा के लिए होगा, किसी की बेइज्जती नहीं। फिर जंगल में तैयारियां शुरू हो गईं। पहला मजाक, बंदर मैको का जाल। मैको सुबह सवेरे दरख्त पर चढ़ा और नारियल के छिलकों में पानी भर कर रख दिया। जैसे ही जराफा जीरो नीचे से गुजरा, मैको ने ऊपर से नारियल का छिलका उल्टा। छिलकों का पानी सीधा जीरो की गर्दन पर गिरा। जीरो चौंक कर बोला, अरे, आसमान से बारिश आ रही है या किसी ने मुझ पर गुस्ल फर्ज कर दिया है। सारे जानवर हंस हंस कर लूटपोट हो गए, मगर मैको को अभी भी तसल्ली ना हुई। इसने चुपके से हाथी गजुव की दम पर एक पतुई की मक्खी बांध दी। जब गजुव ने दम हिलाई तो वो मक्खी गुनगुनाने लगी, बुजिजिज। गजुव हैरान हुआ, ये आवाज कहां से आ रही है? क्या मैं बिजली घर बन गया हूं? सब जानवर हंस पड़े। मैको ने फखर से सीना फैला लिया। दूसरा मजाक, लुमड़ी लाली की चालाकी। अब बारी थी लुमड़ी लाली की, जो चालाकी में सबसे आगे थी। लाली ने तालाब के किनारे कुछ केले रख दिए, लेकिन उनके नीचे छोटे छोटे साबुन के टुकड़े लगा दिए। जब बंदर मैको ने केले देखे तो वो खुशी से उछल पड़ा, वाह, आज तो नाश्ता तैयार है। वो जैसे ही केले उठाने लगा, मैको सीधा तालाब में जा गिरा। पानी छप छप सब जानवरों पर छींटे। शेर राजा भी भीग गया और बोला, मैको, अगर ताव बंदर है तो मैं मछली हूं। सब इतना हंसे कि जंगल की गूंज पहाड़ों तक चली गई। मैको तालाब से निकला, बालों से पानी झाड़ते हुए बोला, लाली ताव ने आज वाकई कमाल कर दिया। तीसरा मजाक, खरगोश बबलू का उल्टा फंदा। खरगोश बबलू छोटा सा मगर ज़हीन था। इसने सोचा कि कोई ऐसा मजाक करे जिसमें सब हैरान रह जाएं। बबलू ने जंगल के रास्ते में एक बोर्ड लगा दिया, शेर सो रहा है, खामोशी इख्तियार करें। फिर इसने एक पत्थर के पीछे झूठी शेर की दम बांधी और पते रखकर शेर का ढांचा सा बना दिया। जब हाथी गजुव वहां पहुंचा तो वो राग गया, अलिफाफ, राजा सो रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता चलना। सब जानवर दबे कदमों वहां से गुजरने लगे। इतने में हुआ चली और पते अलिफाड़ गए। अरे, ये तो नकली शेर है, जराफा जीरो चलाया। सब फिर हंसने लगे, लेकिन असल शेर भालू खान वहां आ गया। इसने पूछा, ये शोर क्यों? कौन मेरा हमशक्ल बना रहा है? खरगोश बबलू ने कान खड़े करके कहा, राजा सलामत, ये तो सिर्फ मजाक था। शेर ने हंसकर कहा, चिल्लू, इस बार मुआफ किया, लेकिन मेरे जैसा खूबसूरत शेर बनाना आसान नहीं। चौथा मजाक, हाथी गजुव का बदला। हाथी गजुव ने सोचा, अब सबकी बारी हो गई, मैको ने सबसे ज्यादा शरारतें की हैं, अब मेरी बारी है इसे सबक सिखाने की। गजुव ने अपनी सूंड में मिट्टी और पानी मिलाया, खूब गाढ़ा सा कीचड़ बनाकर दरख्त के नीचे छुपा दिया। जैसे ही मैको नीचे आया, गजुव ने कहा, अरे मैको, नीचे आओ, मैंने तेरे लिए खास नारियल शेक बनाया है। मैको खुशी खुशी नीचे आया, वाह, आज तो मजा आ जाएगा। गजुव ने जोर से सूंड हिलाई और छप छप सारा कीचड़ मैको पर। मैको का चेहरा चॉकलेट बंदर बन गया। सब जानवरों के कहकहे बुलंद हुए। मैको भी हंसता हुआ बोला, गजुवताव ने मेरा नाश्ता ही बदल दिया। नतीजा, जंगल का मजाक बादशाह। आखिर में शेर राजा ने फैसला सुनाया, आज सब ने जबरदस्त मजाक किए, मगर जो सबको सबसे ज्यादा हंसाया वो है बंदर मैको। सब तालियां बजाने लगे। मैको ने शर्माते हुए कहा, शुक्रिया दोस्तों, लेकिन असल जीत तो हम सब की है, क्योंकि हमने हंसने का दिन मनाया। शेर ने सर हिलाकर कहा, बिल्कुल, हंसी वो खजाना है जो जितना बांटो इतना बढ़ता है। इसके बाद जंग
جنگل میں ہر مہینے ایک مذاقی دن منایا جانے لگا۔ کبھی لومڑی لطیفے سناتی، کبھی ہاتھی پرفارمنس کرتا، کبھی خرگوش جادو دکھاتا، اور کبھی بندر سب کو اپنی شرارتوں سے ہنساتا۔ تالاب کے کنارے وہ سب اکٹھے بیٹھتے، ہنستے گاتے اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھتے: زندگی میں اگر خوشی چاہیے تو دوسروں کو خوش کرو۔ یوں جنگل میں دوستی، ہنسی اور محبت کی خوشبو ہمیشہ مہکتی رہی۔ اور اگر کبھی کسی درخت کے پیچھے سے قہقہا سنائی دے تو سمجھ لینا کہیں بندر میں کو ایک نیا مذاق آزما رہا ہے۔